Hey guys, what's up? Today Hello. we are going to do a review of हेलो, मेरा नाम प्रांजल शर्मा है और आज हम लोग बताएंगे I'm anonymous. कि My name is anonymous Abhinav. है। इसका मतलब क्या होता है वैसे? Anonymous is anonymous. Is anonymous. तो भूल नहीं पा रहा anonymous Anonymous. Anonymous. anonymous Yes. anonymous अच्छा N भी है बीच में Yo. ANO and N है anonymous anonymous. anonymous नहीं है बस ओके। आज हम लोग बताते हैं आप कैसे कपालभाति कीजिए। पहले तो आप ऐसे ही करिए। हाँ, इसका मतलब हुआ आप पहले सांस अंदर लीजिए, सांस अंदर लीजिए, खाना लेके नहीं खाना, रोक के रखिए. रोक के रखना इज मोर इम्पोर्टेंट। फिर आपको ओके, तो कपालभाति बहुत ही ज्यादा चुतियापा है अगर आप कर रहे हैं। नहीं, बहुत डेडली है। और देख रहे हैं आप लोग बताने चले आते हैं कितना डेडली है ये। उनकी रूमर बता देंगे। मौत से बताने चले आते हैं। ओके बाय, लाइक शेयर एंड कमेंट।